Hello friends, welcome back to my channel. It's me Umul Banin and I welcome you all in my today's video. I'm here once again with my new interesting video. Hope you like it. तो आज मैं एक और रेसिपी लाई हूँ पिज़्ज़ा. ये न्यू रेसिपी है सुप्रीम पिज़्ज़ा की. वो पिछली बार जो मैंने किया था तिक्का पिज़्ज़ा था, ये कुछ और है सुप्रीम पिज़्ज़ा. तो मैंने आप सबको मतलब बताया था कि पिज़्ज़ा में क्या क्या चीज़ इस्तेमाल होते हैं. ऑलिव्स है, चीज़ है, चिकन का जो बोटीज़ नहीं होते वो है. तो उसके साथ साथ पिज़्ज़ा का सॉस है, पिज़्ज़ा मशीन एंड थोड़ा सा ऑयल. फिर ये आटा हम सबसे पहले गूंद के रखते हैं पिज़्ज़ा के लिए. तो उसको फिर एक जितना मतलब आपको साइज़ चाहिए उसमें डालिए. फिर उसके ऊपर जो आप उसका सॉस लगाएंगे, पिछली बार भी मैंने आपको बताया था. अब देखते रहिए और आपको समझ आएगा. मतलब पिज़्ज़ा के ऊपर, इस आटे के ऊपर जो हम सॉस डालते हैं, फिर उसके ऊपर चीज़, ऑलिव्स एंड वेजिटेबल एंड चिकन एक्सेट्रा. तो ये सब फिर इसी तरह है, लेकिन इसमें कुछ नया हम ऐड करेंगे, जैसे शिमला मिर्च वगैरह ये सब ऐड करेंगे थोड़ा सा. और इसके सॉस में ना कुछ मतलब स्पाइसी, क्योंकि सुप्रीम में तो स्पाइसी है. मतलब इसके सॉस में थोड़ा स्पाइस है, थोड़ा सा मिर्ची है. और इसके चिकन में भी थोड़ा सा मिर्च हमने डाला है ताकि इसके टेस्ट में थोड़ा स्पाइस आए. सॉस की बारी. इस सॉस में थोड़ा स्पाइस है, मिक्स करेंगे इस तरह. नाउ चीज़ की बारी. हमने उसके ऊपर चीज़ डाल दिया. और सुप्रीम पिज़्ज़ा के ऊपर इतना ज़्यादा चीज़ नहीं आता जितना कि वेजिटेबल पिज़्ज़ा और जो मैंने पिछली बार किया तिक्का पिज़्ज़ा में चीज़ आता है, लेकिन इसमें इतना ज़्यादा नहीं आता, लेकिन फिर भी आता है. और ये गार्निश जिसके ऊपर हम डालते हैं शिमला मिर्च है, टोमेटो है, प्याज वगैरह कटिंग करेंगे इनके. एंड मैं आपको एक और बात बताना चाहती हूँ कि ये सेटअप है पिज़्ज़ा का. इसमें केचप भी होता है टिश्यू. तो चलो, ये पिज़्ज़ा मशीन है, थोड़ा टाइम लगेगा, प्रेशर भी ज़्यादा है तो जल्दी पकेगा. और ये रेडी, पिज़्ज़ा इज़ रेडी. यम. हमने ये सब जो डाल दिया, अभी इसको पीसेस में करेंगे. जितने बंदे इतने पीसेस. भी हम तो इतने ही हैं मेक पीसेस. इट इज़ सुपर टेस्टी. और मैंने जो अपने इंस्टाग्राम का नेम, वो आप मुझे फॉलो करें. और जो मतलब मज़ीद रेसिपी के लिए मुझे कहना चाहते हैं वो फिर मुझे डीएम करें इंस्टा पे, या कुछ और वीडियो जो आपको पसंद हो मैं आपके लिए बनाऊंगी. अब हम इसको गार्निश करेंगे इसकी खूबसूरती के लिए, ताकि हमें और अट्रैक्ट करे अपनी तरफ. ये वाला जो मैंने फ्लावर की तरह बनाया है, ये प्याज है, वो ग्रीन प्याज जो नहीं है. हमने फिर इसके ऊपर ये धनिया भी थोड़ा सा हमने. ये आपका फुल रेडी है. एंजॉय करें. उम्मीद करती हूँ आपको मेरी वीडियो पसंद आई होगी. स्टे ट्यून्ड फॉर माय नेक्स्ट वीडियो. लव यू. टेक केयर.